हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक मेरे नए वीडियो के साथ। आज मैं आपको बताने वाला हूँ वेंटिलेटर के बारे में। और आज के टाइम वेंटिलेटर के बारे में कौन नहीं जानता। जब से कोविड पेंडेमिक कंडीशन हुई है उसके बाद में बच्चा भी वेंटिलेटर को जानने लग गया है। तो चलो स्टार्ट करते हैं और मैं आज आपको बताऊँगा कि वेंटिलेटर कैसे यूज़ करते हैं। तो ये वेंटिलेटर के कुछ पैरामीटर्स होते हैं जिसमें स्टार्ट वेंटिलेशन होता है। पहले मैं आपको पूरा वेंटिलेटर दिखा देता हूँ कि उसके अंदर क्या क्या पैरामीटर्स होते हैं। ये इधर साइड के अंदर ऊपर साइलेंट होता है, अलार्म सेटअप होता है, हेल्प, ट्रेंड, टास्क, स्नैपशॉट, सिस्टम, ये नॉर्मल स्क्रीन करने के लिए, और ये वेंटिलेटर सेटअप डालने के लिए। यहाँ पे ऑटो बढ़ा सकते हैं, नेबुलाइज कर सकते हैं और प्रोसीजर कर सकते हैं। तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। ये स्टार्ट वेंटिलेशन, स्टैंड मोड, मॉनिटर ओनली, ये NIV पे डाल सकते हैं। इसमें हम पेशेंट का वेट और ID डालते हैं, वेंटिलेटर को सेटअप करते हैं। तो अभी जो वेंटिलेटर है वो स्टैंड मोड पे है, NIV ऑफ है। तो डॉक्टर अक्सर कहते हैं कि पेशेंट को NIV मोड पे लेना है। तो हम ये एक स्क्रॉल होता है, स्क्रॉल से हम इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने इसको ऑन ऑफ किया, थोड़ा मैं आपको क्लोज ले जाके दिखाता हूँ। इसको मैंने ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद में हम पेशेंट का वेट डाल सकते हैं। पेशेंट का कितना वेट है वो भी वेंटिलेटर पे डिपेंड करता है। पेशेंट की हम ID डाल सकते हैं। पेशेंट की वो ID कुछ भी हो सकती है, 000, 3, 2, यानी आप अपने अकॉर्डिंग जो आपके हॉस्पिटल के अंदर जो ID यूज़ कर रहे हो आप पेशेंट की, वो ID आप डाल सकते हैं। अलग अलग हॉस्पिटल्स के अंदर पेशेंट्स की अलग अलग IDs होती है, तो वो आप इसमें डाल सकते हो। इस चीज़ का कोई इश्यू नहीं है। इसमें अल्फ़ाबेटिक भी होता है जिसको हम लास्ट में जाकर नीचे सेव कर सकते हैं। तो अभी ये प्रेजेंट में स्टार्ट मोड पे है, तो हम अब इसको स्टार्ट करते हैं। मैंने अभी ऑक्सीजन हटा रखा है क्योंकि ऑक्सीजन क्राइसिस की वजह से मैं ऑक्सीजन वेस्ट नहीं करना चाहता। तो अभी मैंने ओनली एयर, मेडिकल एयर जो होती है वही कनेक्ट कर रखी है। तो ये पेशेंट का जो FiO2 आपको दिखाई दे रहा है, ये पेशेंट को हम ऑक्सीजन दे रहे हैं। वेंटिलेटर पे हम उसको ऑक्सीजन दे रहे हैं, जो हम इस स्क्रॉल से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये प्री प्रेशर होता है जो कि डॉक्टर डिसाइड करता है। ये ट्रिगर होता है, प्रेशर सपोर्ट होता है। प्रेशर सपोर्ट NIV पे हम 8 to 14 तक रख सकते हैं। प्रेशर सपोर्ट से जितना प्रेशर सपोर्ट ज़्यादा होगा उतना प्रेशर सपोर्ट पेशेंट के लंग्स पे लगेगा। इससे हम डॉक्टर ने बोल दिया इसको NIV हटाना है, तो हम इसको यहाँ से स्टैंड मोड पे डायरेक्टली डाल सकते हैं ऊपर क्लिक करके, और वहीं से ही हम ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो इसको स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम इसकी NIV की सेटिंग देखें तो NIV की सेटिंग कुछ इस तरीके से कर सकते हैं। अगर आप नीचे वाले बटन्स जो है FiO2P प्रेशर सपोर्ट आपको दिखाई दे रहा है उससे भी कर सकते हो। अगर उससे नहीं कर सकते तो NIV को आपने स्टार्टिंग मोड पे डाल दिया। स्टार्ट मोड पे डालने के बाद में वेंटिलेटर सेटअप पे क्लिक करके भी देख सकते हो। तो ये मैंने यहाँ पे जब ये NIV ओपन होता है उस समय हम दूसरे मोड पे नहीं ले सकते, इसलिए मुझे NIV मोड ऑफ़ करना पड़ेगा। मैंने NIV मोड ऑफ़ किया है और स्टैंड मोड पे डाल के फिर मैंने वेंटिलेटर सेटअप किया है। लगभग ICU के अंदर PCVG मोड यूज किया जाता है। इसके अंदर हम FiO2 इस स्क्रॉल के द्वारा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उस चीज़ का कोई इश्यू नहीं है, वो डॉक्टर पे डिपेंड करता है, पेशेंट की सैचुरेशन पे डिपेंड करता है। ये सिस्टम अपडेट होता है जिसके अंदर पेशेंट का सेटअप होता है, स्क्रीन सेटअप होता है, पैरामीटर सेटअप्स होता है, सिस्टम सेटअप होता है, और जो डाटा ट्रांसफ़र सेटअप भी इसके अंदर होता है कि डॉक्टर इसके अंदर आके वेंटिलेटर के अंदर भी चेक कर सकता है। इन दिस कंडीशन की पेशेंट की डेथ हो गई तो वो वेंटिलेटर से चेक भी कर सकता है कि क्या उस समय क्या पैरामीटर थे, किस वजह से वो।
तो PCVG मोड के अंदर हम पेशेंट का FiO2 कम या ज़्यादा कर सकते हैं, टाइडल वॉल्यूम कम या ज़्यादा कर सकते हैं, पेशेंट का जो एक्सपायरेशन इंस्पायरेशन रेट है वो हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आई जो रेशियो होता है उसको हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वो सारा इसी एक बटन से हम कर सकते हैं। जैसे इसका आई रेशियो हमें 1:2 रखना है, 1:1 रखना है, इसका पीप हमें 4 रखना है, 5 रखना है, वो हम कितना भी रख सकते हैं। इसको मैं वापस स्टैंड मोड पे डाल देता हूँ। अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ PCVG मोड, जिस पे पेशेंट कनेक्टेड है, जिसका 90% FiO2 पे है। इसको मैं कम या ज़्यादा कर सकता हूँ, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम 400 है तो इसको 400 से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। रेट इसका 28 है तो इसको मैं कम या ज़्यादा कर सकता हूँ। पीप, प्रेशर सपोर्ट, ये सारे इसमें होते हैं। जो पेशेंट वेंटिलेटर पे होता है तो उसका टाइडल वॉल्यूम वगैरह सारा इस पे आता है। अब वेंटिलेटर के अंदर 2 वायर लगे होते हैं। इसके अंदर एक इंस्पायरेशन होता है, एक एक्सपायरेशन होता है। ये जो आप येलो कलर में दिखाई दे रहा है आपको, इसको फ्लो सेंसर बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। तो वेंटिलेटर के बारे में आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपको मेडिकल से रिलेटेड जो भी कोई वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। अवेलेबल कराने की मैं ज़रूर कोशिश करूँगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। थैंक यू।